बच्चों, ये पिकॉक है। पिकॉक को हिंदी में मोर कहते हैं। मोर अपने पंखों को फैलाकर बारिश में खुशी जताता है। बच्चों, ये टुकान है। टुकान को हिंदी में टुकान ही कहते हैं। टुकान पेड़ों पर ऊंचाई में रहते हैं। बच्चों, ये डक है। डक को हिंदी में बतख कहते हैं। बतख अंडे देते हैं और बच्चों की देखभाल करते हैं। बच्चों, ये हमिंग बर्ड है। हमिंग बर्ड को हिंदी में हमिंग बर्ड ही कहते हैं। हमिंग बर्ड हवा में एक जगह रुककर उड़ सकती है। बच्चों, ये आउल है। आउल को हिंदी में उल्लू कहते हैं। उल्लू को बुद्धि का प्रतीक माना जाता है। बच्चों, ये कार्डिनल है। कार्डिनल को हिंदी में कार्डिनल ही कहते हैं। कार्डिनल अपनी मीठी चहचहाहट से सबको लुभाता है। बच्चों, ये पीजन है। पीजन को हिंदी में कबूतर कहते हैं। कबूतर की गुटुरगु आवाज़ प्यारी लगती है। बच्चों, ये बैट है। बैट को हिंदी में चमगादड़ कहते हैं। चमगादड़ इंसानों को नुकसान नहीं पहुंचाता। बच्चों, ये ईगल है। ईगल को हिंदी में गरुड़ कहते हैं। ईगल का घोंसला बहुत बड़ा होता है। बच्चों, ये पैरेट है। पैरेट को हिंदी में तोता कहते हैं। तोता अपने पैरों से चीज़ें उठाकर खाता है। बच्चों, ये क्रो है। क्रो को हिंदी में कौवा कहते हैं। कौवा बीज फैलाकर पेड़ उगाता है। बच्चों, ये स्वान है। स्वान को हिंदी में हंस कहते हैं। हंस अपने बच्चों की रक्षा करता है। बच्चों, ये स्पैरो है। स्पैरो को हिंदी में गौरैया कहते हैं। गौरैया इंसानों से नहीं डरती। बच्चों, ये ऑस्ट्रिच है। ऑस्ट्रिच को हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। लोग मानते हैं कि शुतुरमुर्ग रेत में सिर छुपाता है, लेकिन यह गलत है। बच्चों, ये फ्लेमिंगो है। फ्लेमिंगो को हिंदी में राजहंस कहते हैं। फ्लेमिंगो का घोंसला मिट्टी का होता है। बच्चों, ये पफिन है। पफिन को हिंदी में पफिन ही कहते हैं। पफिन सर्दियों में भी समुद्र में तैरते हुए समय बिताते हैं। बच्चों, ये सीगल है। सीगल को हिंदी में समुद्री गल कहते हैं। सीगल जहाजों के पास दिखाई देते हैं। बच्चों, ये कॉर्मोरेंट है। कॉर्मोरेंट को हिंदी में जलकौवा कहते हैं। कॉर्मोरेंट मछुआरों की मदद भी करते हैं। बच्चों, ये वुडपैकर है। वुडपैकर को हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। कठफोड़वा की जीभ लंबी और चिपचिपी होती है। बच्चों, ये वल्चर है। वल्चर को हिंदी में गिद्ध कहते हैं। गिद्ध बड़े पैर और मजबूत पंजों वाला पक्षी होता है। बच्चों, ये रॉबिन है। रॉबिन को हिंदी में रॉबिन ही कहते हैं। रॉबिन मधुर आवाज में गाना गाता है।